दोस्तों, बदलते मौसम में खांसी, जुकाम और कफ आम बात है। लेकिन सांस की तकलीफ़ वालों के लिए ये मौसम और भी भारी पड़ता है। इसका आसान नुस्खा है। 200 ग्राम बारीक कटा अदरक, 50 ग्राम तुलसी की पत्तियाँ, दोनों को मिक्सी में पीसकर पेस्ट बना लीजिए। फिर इसे नॉन स्टिक पैन में डालकर हल्का सा सेक लीजिए। अब इसमें आधा चम्मच देसी घी डालकर अच्छी तरह मिला दीजिए। इस मिश्रण की छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए। 2 से 3 घंटे बाद उन पर पिसी हुई मिश्री का पाउडर लगाइए। बस आपका घरेलू नुस्खा तैयार है। इन्हें दिन में 3 से 4 बार चूज़ कर देखिए। खांसी, कफ और बलगम से जुड़ी परेशानी में ज़बरदस्त राहत मिलेगी। ज़्यादा जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में महावेद लिखकर हमसे जुड़ें।